हेलो फ्रेंड्स, आज आप कैसे हैं? तो फ्रेंड्स, आज मैं हमारे लिए लेके आ चुका हूँ स्नैपी साउंड्स मूव। तो गाइस, ये है एक तरीके की बुक जिसमें आपके गाइस साउंड गलती बोलते हैं तो साउंड। यहाँ पे सबसे पहले इस कवर की बात करते हैं तो यहाँ पे लिखा है नॉइजी पॉप अप फन और यहाँ पे लिखा है विद फन एनिमल साउंड्स। तो इसमें तरह तरह के एनिमल्स की साउंड आएगी एंड ये जिसने बनाई है तो गाइस जिसने बनाई है तो मैं उसका नाम बता देता हूँ, आर्ट बाय डेरेक मैथ्यूज। तो यहाँ पे उनका नाम है एंड अब हम इसके पीछे की बात करें तो पीछे ये है। तो फ्रेंड्स अभी आप पीछे का देख सकते हो, यहाँ पे गधा बना है, हैन बनी है और पता नहीं क्या और बने हुए हैं एंड यहाँ पे गाइस ये यूएस से $12 वहाँ पे $12 की मिलती होगी। एंड गाइस ये जो बुक है ये हमें किसी ने गिफ्ट करी है एंड यहाँ पे देख लो, यहाँ पे इसमें सेल भी डलते हैं और ये हमें किसी ने गिफ्ट करी है तो थैंक यू जिसने भी हमें गिफ्ट करी है। तो फ्रेंड्स अभी हम इसे खोलने वाले हैं और हाँ ये मायरा की है ना, मायरा आपकी है। तो मायरा से आज मैं पूछने वाला हूँ कि इसमें जितने भी काऊ शीप जो भी होंगे उनके साउंड से पहचानूंगा, जो भी होंगे वो मुझे नहीं पता। तो अभी फटाफट से खोल के देखते हैं और मायरा आप बताना, मैं देखते हैं। चलो अब पहला खोलता हूँ मैं। तो यहाँ पे मायरा ये किसका साउंड है? चिकन। तो गाइस सही जवाब चिकन का जवाब है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कुछ नाम है हैन और ये क्या है? ठीक है चिक, ठीक है सन और ये है हैन हाउस। ओके इसका हाउस है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने सुन लिया कुकड़ू की आवाज, हैन की आवाज। तो फ्रेंड्स अब मैं नेक्स्ट ये फिर बने तो काफी अच्छी साउंड आ रही है, मतलब मुझे काफी अच्छा लगा है। मेरा आपको अच्छा लगा? एंड नेक्स्ट पर लेते हैं। तो हमारे ये किसकी आवाज हो सकती है? काय इसकी काऊ। तो फ्रेंड्स अभी आपने काऊ की आवाज सुन लिया है एंड अभी ना यहाँ पे नाम है तो मायरा को नाम बता देता हूँ। तो मायरा पहले है काफ, बोलो काफ, ठीक है ट्री और ब्लूबर्ड रैबिट। ओके फ्रेंड्स ठीक है, तो नेक्स्ट पेज पलटते हैं। मायरा ये किसकी आवाज है? बकरी की। बकरी, शीप, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? शीप। तो ये है शीप की आवाज एंड मायरा को फिर से नाम बताते हैं। यहाँ पे नाम है तो मायरा नाम सुनो, डॉग, फ्लावर्स, गेट, हाँ लैम्प। ओके तो नेक्स्ट पेज पलटते हैं एंड ओके। तो यार यहाँ पे समझ में नहीं आया, कुछ ज्यादा ही एनिमल्स लगा दिए हैं। यहाँ पे ये शीप है, ये कौन है मेरा? काऊ है ना, और ये कौन है? चिकन। हैन, चिकन। चलो ठीक है चिकन भी है और हैन। और ये गधा सही जवाब। तो गाइस आपको पता है गधा है और यहाँ पे आपने पूरी बुक दे दी है। तो गाइस अब ओहो अरे चुप हो जा, अरे भैया इंट्रोडक्शन देने दे मुझे। तो फ्रेंड्स अब मायरा इससे सीखा करेगी, मेरे काम की तो है नहीं, मायरा के काम की है एंड 5 साल के बच्चों की है। एंड चलो अभी इसको ना हम इसकी पोयम सुनेंगे। तो ये पोयम भी गाई है तो हम फटाफट से सुनते और देखते हैं इसकी पोयम कितनी अच्छी है। तो फ्रेंड्स अब हम पोयम सुनने वाले हैं तो 3, 2, 1 स्टार्ट। There is nothing so noisy as Snappy Farm, and it is always lots of fun. When rooster crows, cock-a-doodle-doo, the fun has just begun. Horses neigh when they want to play, they race from here to there. Just saddle up, cry giddy up, and they will take you anywhere. Cows like to moo, it is what they do. You hear them
all day long. So do not say hello. Just move as though you would like to sing along. Sheep near and far go ba ba ba, except when they are having lunch. When it is time to eat, a sheep's favorite treat is a mouthful of grass to munch. When the animals know that you have to go, then you will hear a neigh nearby, a ba, a moo, and a cock-a-doodle-doo. That is how they say goodbye. गाइस अभी आपने पूरी पोएम सुन ली है एंड हमने पोएम को थोड़ा सुना है, गाया है, कोशिश करी है मतलब याद करने की। बाकी मायरा को रेगुलर याद कराएंगे और हो जाएगी। तो आप ऐसी वीडियो में बने रहिएगा। तो यहाँ पे ये आवाज फिर सुन सकते हो गाइस, इसमें बहुत बार आवाज आएंगी एंड बहुत अच्छी अच्छी आवाज है। तो आप सुन लो पहले सबकी आवाज। तो अब ये सीप की आवाज है, काऊ की आवाज है, ये है गधा। गधा, ये मुर्गे की मतलब चिकन। सही जवाब। तो फ्रेंड्स आपने भी सारी आवाजें सुन ली हैं। तो फ्रेंड्स ये बुक आपको कैसे, भाई तू पहले इंट्रोडक्शन दे। लो सुनो गाइस, पहले आप इसका इंट्रोडक्शन सुनो। तो ओके, तो फ्रेंड्स आपको ये बुक कैसी लगी? अगर आपको ये बुक अच्छी लगी तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। कमेंट बॉक्स में बताना ये वीडियो कैसी है और ये बुक कैसी है। तो फ्रेंड्स अब मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय। बाय।